Hello and good morning, all the students of class 9. Today we have a poem to read, Rain on the Roof. It's a very beautiful poem written by Kinney Coates. So let's start with this poem, Rain on the Roof. When the sky is covered with dark clouds and it starts raining, have you ever listened to the patter of soft rain on the roof? कविता पढ़ने से पहले जरा इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लें। कवि लिखते हैं कि जब आसमान काले बादलों से ढका हो और बारिश शुरू हो, क्या आपने कभी छत के ऊपर गिरने वाली बारिश की बूंदों की आवाज़ सुनी है? What thought flashed through your mind as you heard this melody of nature? क्या विचार आपके दिमाग में आते हैं जब आप प्रकृति का ये संगीत सुनते हैं? Read the poem to find out what the poet dreamed of while listening to the rain. तो इस कविता के माध्यम से पढ़कर ये जानने का प्रयास करें कि कवि इन बारिश की बूंदों को सुनकर अपने मस्तिष्क में क्या महसूस करते हैं, अपने दिल में वो क्या सोचते हैं. When the humid shadows hover over all the starry spheres and the melancholy darkness gently weeps in rainy tears, what a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed and lie listening to the patter of the soft rain overhead. कविता की शुरुआत में कवि आने वाली उस बारिश के बारे में बताते हुए कहते हैं, when the humid shadows hover over all the starry spheres. Humid shadow यानी वो बादल. तो वो कहते हैं जब बादल सारे गोलार्ध में फैल जाएं, घूमने लगें आसमान में, and the melancholy darkness gently weeps in rainy tears, और बादलों का, काले बादलों का अंधेरा जब बारिश की बूंदें बरसाने लगे जैसे कि आंसू की बूंदें हों, कहते हैं gently weeps in rainy tears, यानी प्रकृति जब बड़े आराम से आंसू बहाए, in rainy tears. उनके बारिश की बूंदों को कवि ने यहाँ rainy tears कहा है. What a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed. अपने कमरे में बेड पर पड़े हुए, बिस्तर पर पड़े हुए, तकिए को दबाते हुए, and lie listening to the patter of the soft rain overhead. पड़े रहकर इनके बूंदों की थाप जो मध्यम मध्यम हल्की आवाज़ के साथ गिरती है, सुनना कितना ही मधुर होता है. Every tinkle of the single on the shingles has an echo in the heart. हर एक गिरती हुई बूंद दिल के अंदर गूंज सा पैदा करती है. And a thousand dreamy fancies into busy being start. हजारों सपने एक एक कर जन्म लेने लगते हैं. बारिश की बूंदों के साथ सपनों का जन्म हो जाता है. And a thousand recollections weave their air thread into woof. हजारों बीती यादें, पुरानी बातें, ऐसा लगता है जैसे हवा में एक दूसरे से जुड़कर हमारे पास तक चले आ रहे हैं. As I listen to the patter on the roof, rain upon the roof. जब मैं अपने छत पर गिरती हुई बारिश की इन बूंदों को सुन रहा होता हूँ, असंख्य यादें मेरे मन में आती हैं. Now in memory comes my mother. अब मेरी यादों में आती हैं मेरी माँ. As she used in years agone to regard the darling dreamers ere she left them till the dawn. Oh, I feel her fond look on me as I list to this refrain which is played upon the shingles by the patter of the rain. यहाँ कवि बारिश की इन बूंदों की तुलना बड़ी खूबसूरती से माँ के ममता और प्यार के साथ करते हैं. वो कहते हैं ये बारिश की बूंदें मेरी याद में मेरी माँ को लाती हैं, जैसा कि वो सालों पहले किया करती थी. टू रिगार्ड द डार्लिंग ड्रीमर्स, स्वप्न दृष्टाओं, मेरे प्रिय स्वप्न दृष्टाओं को सम्मान देने के लिए, सी लेफ्ट देम टिल द डॉन,
सुबह तक वो उन्हें छोड़ देती। ओह आई फील हर फॉन्ड लुक ऑन मी। कवि कहते हैं, जब ये बारिश आती है मुझे ऐसा लगता है मेरी माँ की स्नेह भरी निगाह मुझ पर है। एज आई लिस्ट टू दिस रिफ्रेन, जब मैं इससे बचने की चेष्टा करता हूँ, विच इज़ प्लेड अपॉन द सिंगल्स बाय द पैटर ऑफ द रेन। और ये संगीत जो कि बारिश की बूंदों के थाप के साथ हवा में प्रकृति में गूंज रही है, मैं उसे सुनता हूँ। यहाँ आकर आपका ये पोयम खत्म होता है। आप इसे अपने घर में पढ़ें भी, समझें भी और याद भी रखें। थैंक यू।